सब्सक्राइब कीजिए टार्लेट टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आपको बताने वाले हैं एयर माउस प्लस कीबोर्ड के कूल फीचर्स, जो कि आप मोबाइल, लैपटॉप और अदर डिवाइसेस को बिना टच किए आप कंट्रोल कर सकते हैं, और आपको देंगे सारी जानकारी इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टार्लेट टेक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं उसके नाम की। नाम देख सकते हैं आप, लॉयड एयरसर्फ GSS HLX 1490। उसके बाद हम बात करते हैं उसके फीचर्स की। जैसे कि आप देख सकते हो 2.4G 3D एयर माउस, वायरलेस कीबोर्ड, 6 एक्सिस इनर्शिया सेंसर, माउस कर्सर ऑन और ऑफ के साथ, और 10 मीटर की दूरी में आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इसको बॉस करते हैं ओपन। ओपन करने पर आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ खास नहीं है। बुकलेट है, सेल्स है और डिवाइस है बस। यहाँ हम बात करते हैं बुकलेट की के फंक्शन से, बाकी सब में और बाकी सारे ज्ञान की बातें हैं। पर हम बात करें डिवाइस की। डिवाइस में आप देख सकते हैं 4 न्यू बटन हैं, वीडियो प्लेयर है और वेब ब्राउज़र का 2 बटन हैं। ऊपर आप देख सकते हैं सेंसर है और LED लाइट है। फ्रंट में आप देख सकते हैं माउस सेंसर है, और आप देख सकते हैं माउस पॉइंटर है ऑन और ऑफ के साथ। और अब यहाँ बैक की बात करें तो प्यारा सा कीबोर्ड है, जैसे कि आपको रियल कीबोर्ड में होता है। तो अगर आपको कनेक्ट करना है किसी डिवाइस में, तो कनेक्ट करने के लिए आपको मिल जाएगा USB टाइप कनेक्टर। तो चलिए अब इसको कनेक्ट करके दिखाते हैं अपने लैपटॉप में। तो चलिए इस डिवाइस को करते हैं लैपटॉप में कनेक्ट। तो लीजिए मैं कनेक्ट कर दिया हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ चल रहा है ये माउस पॉइंटर। तो चलिए अब बात करते हैं कीबोर्ड की। कीबोर्ड को चेक करने के लिए खोल लेते हैं नोटपैड। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया चल रहा है कीबोर्ड। ज़्यादा कुछ खास नहीं है इस कीबोर्ड के अंदर, जैसे आपका रियल कीबोर्ड होता है वैसे ही इसमें कीज हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके MRP की। इसकी MRP है 2499, जो कि आपके मार्केट में अवेलेबल है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो डोंट फॉरगेट टू हिट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब बटन, और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।